अस्सलाम वालेकुम। हम सब जानते हैं कि इस वक्त पंजाब में बाढ़ से बहुत बुरे हालात हैं। जानी और माली बहुत बड़ा नुकसान हुआ है और ये वही जिंदा दिल कौम है जिसने मुसलमानों के लिए हर वक्त अपने दिल को खोल के रखा है और उनका बहुत साथ दिया है। तो हम मुसलमानों को भी चाहिए कि हमारे सिख भाई जब इस परेशानी में हैं तो हम इनका दिल खोल कर साथ दें। अल्लाह हमारे मुसलमान और सिख भाइयों की हिफाजत करे और जो भी बाढ़ से परेशान हैं उन्हें जल्द से जल्द राहत दे।